अस्सलाम वालेकुम। तारिक उलाया इस वक्त हैदराबाद सियालकोट से आपसे मुखातब हूँ। आज 21 जुलाई है, शाम 6 बजे है और ऊंचे दर्जे का सैलाब इस वक्त नोट किया गया है हैदराबाद के मुकाम पर। 1,50,000 क्यूसेक के करीब जो है ना पानी आ रहा है और जो अखराज है वो 1,40,000 है इस वक्त। तो ऑब्ज़र्व किया जा सकता है कि इस वक्त ऊंचे दर्जे का सैलाब हैदराबाद के मुकाम पर आज 21 जुलाई को देखा जा रहा है। अगले जो आने इसके दरिया के रास्ते में आने वाले अगले इलाके हैं उनके लिए फ्लड अलर्ट जारी कर दिया है गवर्नमेंट ने। तो अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। ये हैदराबाद पहला मुकाम है जो इंडिया से निकल कर बगलिहार से जो पानी छोड़ा जाता है, जो इंडिया से दरियाओं में पानी छोड़ा, जहाँ सबसे